जंगल में सब जानवर एक टैलेंट शो कर रहे थे। शेर बोला, जो सबसे तेज और सबसे टैलेंटेड होगा वही जीतेगा। खरगोश आया, डांस किया। तोता आया, गाना गाया। बंदर आया, उल्टा लटका और करतब दिखाया। और फिर धीरे धीरे स्टेज पर आया कछुआ। सब हंस पड़े। अबे ये क्या करेगा, ये तो माइक तक भी नहीं पहुंच पाएगा। कछुआ धीरे से माइक पकड़ता है और अचानक, यो यो यो, जंगल के किंग हम, रैप करे बिना गम। पूरा जंगल दंग। बंदर ने हाथ जोड़ लिए, शेर भी तालियां बजाने लगा। धीमा चलने वाला निकला सबसे तेज रैपर। सीखिए, कभी भी किसी की चाल देखकर उसका टैलेंट मत आंको।